Good evening, everyone. So it's the third lecture related to circular motion. A very few parts remain, and then we move on to the vertical circle, which is the combination of circular motion as well as work power energy, means especially energy part. So the left portion is centrifugal force. So what do you mean by centrifugal force? See, centripetal force and centrifugal force, they are same thing. The only difference is that centripetal force acting towards the center and centrifugal force acting away from the center, means just the reverse one. And basically what happened, it's, you can say centripetal and centrifugal, you can say they are like Newton's third law type things. Means if you are in a system, try to understand, if you are in a system, then you realize, means to move in a circular motion, you need centripetal force. So suppose ek mere paas ek aise karke drum hai, suppose, or we try to move inside the drum, so we are moving in a circular motion. So a force is acting towards the center is called centripetal force. Now if same drum you have and you are outside on the drum, and now the drum is moving with some speed, yeah, angular speed. So then as you are on the system, so you are realizing centrifugal force. So basically if the system is moving and you are on the system, you realize a centrifugal force. And if you are moving in a system or in a circular motion, then you have to create centripetal force. Is it okay? Everyone, you understand? Yes, sir. Sir, আমি যদি সিস্টেমটা ঘুরে আমিও ঘুরি তাহলে কি হবে? সিস্টেমটা ঘুরে তুই ঘুরবি, দুটো একসঙ্গে ঘুর, কি করে ঘুরবি? মানে সিস্টেমের রেসপেক্টে আমি ঘুরছি, সিস্টেমটা ঘুরছে। হ্যাঁ, সিস্টেম ঘুরছে, কিন্তু তুই যদি সিস্টেমটার রেসপেক্টে ঘুরে, তুই যদি চা যে সিস্টেমটার ভেতরে ঘুরবি, যেমন মনে কর আর্থ নিজের মতো করে ঘুরছে, তো বিকজ অফ দ্যাট উই রিয়েলাইজ আ সেন্ট্রিফিউগাল ফোর্স, বাট ইন এ উইদিন আর্থ, আর্থের মধ্যে একটা কোনো ড্রাম আছে, ড্রামের মধ্যে তুই ঘুরছিস, তুই ড্রামের ভেতরে ঘুরতে চাইছিস, তখন তোকে সেন্ট্রিফিউগাল ফোর্স লাগবে, তোকে দিতে হবে। আর আর্থের মোশনের জন্য তুই যে সেন্ট্রিফিউগাল ফোর্সটা রিয়েলাইজ করছিস, সেটা তুই রিয়েলাইজ করছিস, ঠিক হ্যাঁ। एक छोटा सा क्वेश्चन है, शायद तुम लोगों को अच्छा लगेगा। क्वेश्चन ऐसा है कि मानो एक ऐसे एक रॉड है, हाँ, ऐसे करके एक रॉड है, और इस रॉड में यहाँ पे एक बड़ा सा बॉल है, एक बड़ा सा बॉल है, भारी एक बॉल है, और इसको एक स्ट्रिंग से कनेक्टेड है, और यहाँ पे एक छोटा सा बॉल है, ठीक है। तुम सिर्फ रॉड को पकड़ सकते हो, तुम सिर्फ रॉड को पकड़ सकते हो, लेकिन बॉल को नहीं पकड़ सकते। आर यू गेटिंग माय पॉइंट? मैंने क्या बोला? तुम ये दोनों बॉल जो एक रस्सी से कनेक्टेड है, तुम रॉड को पकड़ सकते हो, बॉल को पकड़ नहीं सकते हो। तुम ऐसा क्या करोगे कि ये बॉल यहां पे आ जाएगा? रॉड को फोर्स से नीचे हिट करेंगे। रॉड को अगर घुमा दोगे तो ये तो ऐसे इधर आ जाएगा। देन तो ड्यू टू द ग्रेविटी ये नीचे चला जाएगा।
या चलो मैं तुम लोगों को रॉड तक घुरा वो और चेंज कर दिया, तब तुम लोगों को और ज्यादा अच्छे से समझ में आएगा। मानो मैंने ऐसा बोला कि ये छोटा बॉल है और ये चलो बड़ा बॉल है, अब तो तुम्हें दिक्कत है, इसको हम यहाँ पे कैसे लगाएगा बोलो, दोनों एक ही जैसा लग रहा है, चलो हम इसको छोटा कर दे। चलो अब इसको यहाँ पे कैसे लगाओगे? तो रॉट्टा के घुराबो, रॉट्टा के घुराबो की भावे घुराबी, रॉट्टा के ओरिजिनली घुराबो। वेरी गुड, हॉरिजॉन्टली ना, रॉड को ऐसे पकड़ेगा, इज इट ओके सर? और ऐसे ऐसे घुमाओ, जब तुम ऐसे ऐसे घुमाओगे सो यू आर मूविंग द सिस्टम, इज इट ओके? Yes, sir. As well as you are moving the system, a centrifugal force is acting in that direction. क्योंकि तुम एंगल में घुमा रहे हो, है ना? Yes. तो इसके कारण क्या होगा? ये धीरे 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 ये बॉल क्या करेगा? ऐसे करके यहाँ पे ऐसे करके घूमना स्टार्ट करेगा और ये धीरे धीरे ऊपर आना स्टार्ट करेगा। कैसे? As well as you move in like this, तो ये क्या करेगा? Centrifugal force, जैसे मैं इसको इधर घुमा रहा हूँ, तो ये अगर m, ये एंगल अगर थीटा है, m v square by r का कंपोनेंट m v square by r cos थीटा, और इधर m v square by r sin थीटा, है ना? तो जैसे जैसे हम ऐसे ऐसे घुमाएंगे तो ये क्या होगा, धीरे धीरे बड़ा होते जाएगा, जो जितना जोर से घुमाएंगे ये उतना जोर से जाएगा, तो ये धीरे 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 बड़ा होते जाएगा, तो बड़ा होता जाएगा मतलब ये धीरे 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 ऊपर आते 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 आके टच हो जाएगा। इज इट क्लियर? ऐसे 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 घुमाएंगे, रस्सी धीरे धीरे नीचे से ऊपर आएगा, धीरे धीरे बड़ा होता जाएगा। क्लियर? यस सर। ठीक है, इतना नहीं कि ये दोनों बहुत ज्यादा मास है, तब तो उठेगा ही नहीं, तुम्हारा ताकत में ही नहीं रहेगा। मतलब यू कैन डू इट, थर्मोकॉल्स बॉल्स नहीं, हल्का मानो वेट है जिससे तो उसको आराम से, थर्मोकॉल तो घूमेगा ही नहीं, पता ही नहीं, हाँ, जो घूम सकता है। ठीक है, सो अच्छा, एक एनसीईआरटी बुक में भी एक क्वेश्चन है, काफी सुंदर क्वेश्चन है, मुझे एग्जैक्ट डेटा नहीं मालूम है, तुम लोग चेक कर लेना। एक ऐसे करके सीडी है, ठीक है, सीडी प्लेयर है, तो सीडी प्लेयर को हम कुछ एंगुलर स्पीड ओमेगा दिए है। तो देखो यहाँ पे दो बात है, यहाँ पे एक फ्लाई है जो सीडी प्लेयर में बैठा हुआ है, तो एज द सीडी इज मूविंग, सो व्हाट डू यू मीन बाय द सीडी? सीडी इज मूविंग, द सिस्टम इज मूविंग एंड फ्लाई इज ऑन द सिस्टम, इज इट ओके और नॉट? टेल मी, सो इफ दिस डिस्टेंस इज एक्स, तो ये क्या करेगा? एक सेंट्रीफ्यूगल फोर्स रियलाइज करेगा आउटसाइड। यस सर। सो व्हाट इज द वैल्यू ऑफ दिस सेंट्रीफ्यूगल फोर्स? एम v square by r, और हमें ये भी मालूम है v equals to r omega from circular motion. Yes, sir. So we can write m in place of v, we can write r omega square by r. So what we have m omega square r, है ना? तो अगर ये CD player घूम रहा है और ये fly CD player पे है, तो fly किधर मूव करेगा? Fly का tendency of moving outside, ठीक है? तो फ्लाई का जो पैर है उसमें कुछ स्टिकी स्टिकी होता है, जिसके कारण वो आराम से दीवार में भी चढ़ सकता है। तो मतलब क्या है, फ्लाई का जो फ्रिक्शनल फोर्स है विद द सरफेस, वो हम लोगों से ज्यादा है। तो मानो कुछ वैल्यू ऑफ फ्रिक्शनल फोर्स है, तो फ्लाई का फ्रिक्शनल फोर्स किधर लगेगा? इधर। सो लिमिटिंग फ्रिक्शन मस्ट बी ग्रेटर देन the centripetal force, centrifugal force. So, इसको अगर हम mu mg लिखे, we can write that is equals to m omega square by, हाँ, less than, frictional force ज़्यादा है तब तक वो रहेगा, frictional force कम हो जाएगा तो निकल जाएगा, oh, हाँ, so mm कट गया, तो तुम्हें मानो इस question दो तरीका से था, एक था suppose I just give extra idea, I don't know. क्वेश्चन तब देखना पड़ेगा। क्वेश्चन में मानो ये था, सपोज 10 सेंटीमीटर इज द डिस्क का मैक्सिमम रेडियस,
और बोला है ये 3-4 सेंटीमीटर पे है, तो पहला वाला जो क्वेश्चन करोगे जैसे आर का वैल्यू या एक्स का वैल्यू 3 या 4 सेंटीमीटर लेके, व्हाट यू रियलाइज कि फ्रिक्शनल फोर्स इज ग्रेटर देन सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, तो फ्लाई मूव नहीं करेगा. इज इट ओके? यस सर. अच्छा, तो उसके बाद मानो तो इफ यू वांट टू इक्वलाइज, तो यहां से जो आर मिलेगा मतलब आर या एक्स इफ यू वांट टू फाइंड आउट, तो ये जो आर मिलेगा मतलब म्यू जी बाई ओमेगा स्क्वायर, ये जो आर मिलेगा दैट इज द डिस्टेंस, जिससे ज्यादा दूर चला जाएगा तो फ्लाई स्किट करना स्टार्ट करेगा, उड़ जाएगा. Yes, sir. And if this one is less than the radius, तो fly skid करेगा. लेकिन अगर ये मानो 10 सेंटीमीटर से ज्यादा है तो fly कभी CD player से skid नहीं करेगा. मानो ये आया तुम्हारा 8 सेंटीमीटर and your disc, the radius of the disc is 10 सेंटीमीटर, तो अगर हम 9 सेंटीमीटर में fly को रख देगा तो fly बाहर चला जाएगा छिटक के. Yes, sir. लेकिन अगर मानो ये 12 सेंटीमीटर आया और ये 10 सेंटीमीटर है तो फ्लाई सीडी प्लेयर का कहीं पे भी बैठ सकता है. तो ऐसा ही एक क्वेश्चन कुछ था. ठीक है, सो यू कैन इजीली कैलकुलेट दिस टाइप ऑफ क्वेश्चन. ठीक है, একটা क्वेश्चन ছিল सेम क्वेश्चन, ওর মধ্যে বল আছে, ওর মধ্যে কোনো ফ্রিকশন নাই, তাহলে ও কতটা ডিসটেন্স ট্রাভেল করবে? ফিওর মা লাস্ট মানে বলটা কোন দিকে আছে? যেখানে তুমি ডায়াগ্রামটা বানাইছো ওরকম কোনো ফ্রিকশন নাই, একটা গ্রুভ বানানো আছে. গ্রুভ মানে নালি? না, তোকে তো সারফেসে ফ্রিকশন না দিলে তো হবে না, তোকে তো দিতেই হবে. এমনি তো তাহলে কে আটকাচ্ছে? আটকাচ্ছে না তো, চলে যাচ্ছে. তো তা কথা নেই, টাইম বের করতে বলছিল কতটা টাইমে এল ডিসটেন্স কভার করে না. হ্যাঁ, সো সো সেটা তো তোর গে ওমেগা স্পিডে কত মুভ করছে তার উপর ডিপেন্ড করছে, বিকজ হিয়ার দ্য ফোর্স ইজ ভ্যারিয়েবল. ওকে, দেখ, ইউ ক্যান ডু ইট ইন টু ওয়ে, আইদার ইউ হ্যাভ এফ ইজ এম ওমেগা স্কোয়ার আর, ইজ ইট ওকে? Yes, sir. So basically what happened, if so that means that force is variable with respect to R, theek hai na? Yes, sir. Lekin yahan pe this force is variable, that is okay. Lekin yahan pe force ka small component to tumhara pass nahi aayega. Acha, so A is omega square x hi maan lo, that is dv by dt. So, x का टर्म में तो नहीं आ रहा है, कैसे करोगे इसको? क्या बोला, कितना टाइम में? हाँ, कितना टाइम में वो x डिस्टेंस कवर कर लेता है? कितना डिस्टेंस? L. है सर, ओपन वो कैलकुलस इसी कुछ है. x is ut plus half at square. So, but the problem is that तुम्हें तो इसको v equals to कहाँ से आएगा? A को तो तुम्हें तब acceleration is dv by dx, dx by dt. झमेला हो जाएगा बाबू. V dv dx? dv by dx. हाँ, अच्छा, तो omega v dv equals to omega square x dx. समझा? तो फिर तो then v square equals to u square plus 2as वाला फॉर्मूला तुम्हें लगाना पड़ेगा. देखो, इंटीग्रेट कर से. हां, इंटीग्रेट तो कर भी, किंतु कौन इक्वेशन को क्वेश्चनটা আমাকে বলিস, তাহলে আমাকে দেখে বুঝতে হবে যে মানে স্মল এলিমেন্টারি পার্ট কি নিব সেটা আমাকে. কার 13 নম্বর क्वेश्चन? এক্সিবার মা লাস্ট. হুম, এক্সিবার মা লাস্ট 13 নম্বর क्वेश्चन. এক্সিবার মা লাস্ট বলতে কোন চ্যাপ্টারে? সার্কুলার মোশন. আচ্ছা, আমাকে একটু সময় দে, এক মিনিট সময় দে, দাঁড়া আমি একটা কোশ্চেন করিয়ে দিই. বিফোর দ্যাট ইউ ক্যান ডু ওয়ান থিং, ইউ ক্যান ট্রাই ওয়ান কোশ্চেন. আমি তাহলে বই খাতাগুলো বার করতে হবে আমাকে. টিউব অফ লেন্থ এল ইজ ফিল্ড কমপ্লিটলি উইথ অ্যান ইনকম্প্রেসিবল লিকুইড. এক টিউব হ্যায়, ঠিক হ্যায়, জিসকা লেন্থ হ্যায় এল, ওকে, উইচ ইজ
A tube of length L is filled with incompressible liquid of mass m. Total mass of the liquid is m. And close at both the ends. Dono end mein close hai. ठीक है, with a uniform angular velocity omega. अब हम इसको हम क्या कर रहा है? Uniform angular velocity omega से move करवा रहे हैं. Find the force exerted by the liquid at the other end. मतलब यहाँ पे कितना फोर्स लगेगा इस लिक्विड का, यहाँ पे ये कैलकुलेट करो. So this is my question. You all try this question within this time. मैं तुम्हारा तब वो. So see, you have to find out the force. So whenever you have to find out the force, the total mass is m. So three type of distribution of mass is possible. One is lengthwise, one is surface wise, one is volume wise. So obviously, as the length is given, that distribution must be on the basis of length. Is it clear to everyone? Yes, sir. Length ache to lengthwise korbo, tai to. To ami ekta chotto part er ami length thickness dhore nilam dx, mass dhore nilam dm, ar eta hocche x distance. Is it okay, everyone? Yes, sir. Ha? So the whole mass is m. We need the mass of that chota particular part whose mass is dm, and wo jo chota particular mass hai uska kuch to length hai. That length is dx, and wo isse kitna dur pe hai? X distance pe hai. So for that small part, the force is df. What is the formula of force? M v square by r. M is dm. Acha, m v square by r, and as it is omega, so v equals to r omega. So we can write m omega square r. Here we put instead of r, we use x. So dm omega square x. Is it okay? Yes, sir. M omega square r. M ta small, tale dm. Omega ta constant angular speed. R ta ekhane x. So dm omega square r x. Can we write that? Yes, sir. Ab ye jo dm hai, dekho kya hai? Total mass by total length into thickness. तीन तरह का distribution होता है. तो अगर length wise है तो mass per unit length into length. अगर area wise होगा mass per unit area into area. और अगर volume wise होगा mass per unit volume into volume. तो यहाँ पे क्या होगा? Mass per unit length into length. So if we put this value, तो अब मेरे पास क्या हो गया? देखो, mass by L omega square x dx. मतलब यहाँ से एक चीज हमने सीखा जिसके कारण मैं तब ना बोला कि नहीं होगा नहीं, क्योंकि तुम्हें जब भी इंटीग्रेशन करना पड़ेगा तो देखो एक टर्म के साथ एक स्मॉल एलिमेंट्री पार्ट dx या dy या dz या dt कुछ चाहिए जिसको तुम इंटीग्रेट कर सको. वहां पे वो फिट नहीं बैठ रहा था. देखा तुमने, मैंने बोला ना dv by dx into dx by dt किया तो भी आया और उधर हो गया, तो देखा कि टाइम के साथ वेलोसिटी तो आ नहीं रहा है. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? मैंने क्या बोला? Yes, sir. तो इसलिए मैंने बोला कि नहीं, वो टाइम नहीं पूछ सकता है. So if m by l omega square x dx, now that taking integration both side, so df, but you have m by l constant, omega square constant, x dx is variable 0 to l. So what you have force, that is m omega square l, और ये हो गया x square by 2 0 to L. तो मुझे क्या मिला? M omega square by L, L square minus 0 by 2, which is half M omega square L. Yeah? Sir. तो center of mass देख पड़ा जाए. हाँ? Center of mass देख पड़ा जाए. हाँ, center of mass तो पढ़ा ही नहीं ना तो दिल बाबू हमी. Center of mass से अनेक चीज़ करने जाए. अच्छा, तो तुम लोगों को मैंने जो वो जो डिस्क का क्वेश्चन बोल रहा था, दैट इज वेरी इम्पोर्टेंट क्वेश्चन इन टर्म्स ऑफ योर क्वेश्चन इन टर्म्स ऑफ योर एनसीईआरटी बुक. मेरे पास शायद वो है, मैं एक बार क्वेश्चन रीड करता हूँ फिर तुम लोगों को बताता हूँ. काफी अच्छा क्वेश्चन है. फ्रॉम योर that sheet जो मैंने अभी तक दिया नहीं है, उसका question number 18. देखो क्या बोला है? A coin is placed on a rotating table
just slip if it's placed at a distance 8 centimeter from the center. If the angular speed of the turntable is double, it will just slips at a distance of. ठीक है, तो मैंने क्या है कि पहले क्या था, फ्रिक्शनल फोर्स बैलेंस करेगा, फिर उसको हमने एंगुलर स्पीड को डबल कर दिया है, तो एंगुलर स्पीड को डबल कर देगा तो वो कितना इफेक्ट पड़ेगा ये. लेकिन वो फ्लाई वाला क्वेश्चन कहाँ गया, फ्लाई वाला क्वेश्चन डिस्क डिस्क. हाँ, ये क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 33. क्या बोला है देखो, मैं पढ़ रहा हूं. अ डिस्क रिवॉल्व्स विद अ स्पीड ऑफ 33 1/3 revolution per minute. Okay, a disc revolves at the speed of this and has a radius 15 centimeter. Capital R likh liya. Two coins are placed at 4 centimeter and 14 centimeter away from the center of the record. तो ये एक डिस्क है, सॉरी कॉइन दिया था ना मैंने, एक फ्लाई वाला भी देखा था. एक 4 सेंटीमीटर पे है और एक कहाँ पे है, एक 4 सेंटीमीटर पे है और एक कहाँ पे है, 14 सेंटीमीटर पे है, 14 सेंटीमीटर पे. ठीक है, इफ द कोफिशिएंट ऑफ फ्रिक्शन बिटवीन द कॉइन एंड द रिकॉर्ड इज म्यू 0.15, विच ऑफ द कॉइन विल revolves with the record. Are you getting my point? Is it okay? तो obviously तुम अगर radius निकाल लेते हो, उससे बाद वाला जो है वो निकल जाएगा बाहर, और जो उससे कम वाला है वो रह जाएगा. और इसमें सबसे पहले देखो, इसको ये है 100/3 revolution per minute. तो 1 revolution is 2π radian और 1 minute is 60 second. ये कटेगा, ये 3 होगा. So 10/9π radian per second. Is it okay? Hello? Yes, sir. Which is 3.49 radian per second. मैं फिर से बोल रहा हूँ, जब भी NCERT का question करोगे, you must need calculator. अब देखो, यहाँ से यहाँ calculate करना, it's not easy. Without calculator. अच्छा, अब मैं क्या बोला था? Mu mg, that is m omega square, let it be x, mm gayo, so not required. So x is mu g by omega square. Ab dekho, mu kitna hai 0.15, g kitna hai 9.8, omega kitna hai 3.49, uska bhi square. Acha, yahan pe tum ek chota sa chalaki kar sakte ho, agar tumhara paas calculator nahi hai. 0.15 into isko 10, और इसको 10/9 का पाई का स्क्वायर, मैं यहाँ पे एक छोटा सा चालाकी तुम लोगों को बता रहा हूँ. 0.15, 10 ये हो गया 9 का स्क्वायर माने 81, और ये 100 का स्क्वायर, 10 का स्क्वायर मतलब 100, और ये जो पाई स्क्वायर, पाई का जो स्क्वायर होता है ये लगभग 10 होता है. ये तुम्हारा अगर अप्रोक्स आंसर चाहिए, यहां से तुम्हें एग्जैक्ट आंसर नहीं मिलेगा पर आसपास का आंसर मिल जाएगा. तो ये दोनों अप्रोक्स के लिए है, ये वाला अप्रोक्स के लिए है. एग्जैक्ट आंसर तुम्हें यहां से मिलेगा 12.15. इसको करके देखो कितना आएगा, आई डोंट नो. हाँ, तो यहां से ये, तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, 0.15 इंटू 10 इंटू 81 बाई 100 इंटू 10. ये 10 काट दो, तो 0.15 into 81 by 100, ये तुम्हारा approx आएगा that much centimeter. So 12.15 centimeter का मतलब समझा, एक को तुम 4 centimeter पे रखा है, एक को 14 centimeter पे, तो कौन सा coin तुम्हारा disc के साथ घूमेगा? Hello? Yes, sir. कौन सा coin?
कौन सा कौन डिस्क के साथ घूमेगा? ऑब्वियसली 4 सेंटीमीटर वाला है ना। हेलो, यस सर। और जो जो ये 14 सेंटीमीटर पे है तो इन दैट वन क्या हो गया कि बाहर निकल जाएगा। सेंट्रीफ्यूगल फोर्स इज ग्रेटर देन द फ्रिक्शनल फोर्स, सो इट्स मूव्स आउट। हां, तो ऐसा ही एक बार शायद तब एंट्रेंस में नीट वगैरह में सेम क्वेश्चन एक फ्लाई देके दे दिया कि उसका फ्रिक्शनल फोर्स इतना है, कितना के बाद वो बाहर निकल जाएगा। सो दे ऑल आर सेम टाइप ऑफ क्वेश्चन, दे जस्ट चेंज द लैंग्वेज। वो जो अभी उसके पहले वाला भी कॉइन वाला क्वेश्चन था वो भी सेम टाइप का क्वेश्चन था। अभी जो मैं जिसमें जाने वाला हूँ, थोड़ा ज्यादा टाइम चला गया इसलिए शायद मैं इसको पूरा नहीं कर पाऊंगा, जितना हो सके मैं कर रहा हूँ। बिफोर दैट तुम लोगों से एक छोटा सा चीज बता दूं कि फ्रॉम क्लास 9 ऑल्सो यू एटलीस्ट यू ऑल नो काइनेटिक कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी। कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी मतलब यहाँ पे स्पेशली मैकेनिकल एनर्जी एंड कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी का यहाँ पे मतलब है टोटल मैकेनिकल एनर्जी, एंड दैट टोटल मैकेनिकल एनर्जी स्पेशली इन टू फॉर्म, वन इज द पोटेंशियल एनर्जी, वन इज द काइनेटिक एनर्जी। इज इट ओके फॉर एवरीवन? यू ऑल नो तो पोटेंशियल एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी, टोटल एनर्जी, मैकेनिक्स में इतना तो जानते ही हो ना, विदाउट वर्क फॉर एनर्जी भी इतना तो जानते ही हो। यस सर, सब कोई जानते हो ना। हेलो, यस सर, यस सर। अच्छा अच्छा, तो ये जो टोटल एनर्जी है, टोटल एनर्जी का एक होता है पोटेंशियल एनर्जी, एक होता है काइनेटिक एनर्जी। और पोटेंशियल एनर्जी इन टर्म्स ऑफ ग्रेविटेशन, हम लोग ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी बोल सकते हैं, mgh। और दूसरा वाला जो है काइनेटिक एनर्जी, हाफ mv स्क्वायर। इतना तो जानते ही हो, जानते हो ना। हाँ सर। तो मुझे बेसिकली यही कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी चाहिए, ठीक है। तो अगर ये पता है तो मैं वर्टिकल सर्कल तुम लोगों को पढ़ा सकता हूँ, इसमें मुझे ये दो टर्म बार बार चाहिए होगा, ग्रेविटेशनल एनर्जी एंड काइनेटिक एनर्जी, ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी या ग्रेविटेशनल एनर्जी या ग्रेविटेशनल पोटेंशियल एनर्जी, जो कि एम जी एच है। हाइट जितना ग्राउंड से ऊपर जाएगा उसका वो उतना ज्यादा होगा, ठीक है। तो अब मैं ये शुरू करने वाला हूँ और मैं इसको इतना माइलेज इसलिए दे रहा हूँ कि बार बार इसके बारे में बोल रहा हूँ, ग्रुप में भी अलग से लिखा, बिकॉज बिलीव मी इवन इन IIT ऑलमोस्ट इन ईच ऑल्टरनेट ईयर, मतलब कभी कभी तो लगातार भी दे देता है, कभी कभी एटलीस्ट इस साल नहीं आया तो नेक्स्ट साल एकदम श्योर, मतलब 2 साल में एक बार तो देता ही है, कभी कभी इवन हर साल भी दे देता है। इस वर्टिकल मोशन, वर्टिकल सर्कुलर मोशन के ऊपर एक क्वेश्चन एकदम रहता ही है, और अगर तुम आज सीख लिया अच्छा से तो तुम कभी भी इस तरह का कोई भी क्वेश्चन, बहुत सारा खतरनाक खतरनाक क्वेश्चन है, देख के दिमाग घूम जाएगा, इतना खतरनाक खतरनाक क्वेश्चन है। और इसका बहुत सारा पार्ट है, कुछ पार्ट सर्कुलर मोशन से भी रिलेटेड है, कुछ वर्क फॉर एनर्जी से भी रिलेटेड है, क्योंकि हम लोगों ने सर्कुलर मोशन कर लिया तो अब हम लोग ये सब के बारे में देख सकेंगे। शायद पूरा आज नहीं कर पाएंगे तो हम लोग नेक्स्ट दिन में करेंगे, फिर कंजर्वेशन मोमेंटम में हम लोग चले जाएंगे। तो देखो क्या है कि यहाँ पे एक फिक्स पॉइंट है जहां से एक स्ट्रिंग को हमने, एल इज द लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग, दैट स्ट्रिंग इज लाइट स्ट्रिंग, और यहाँ पे एक बॉब है जिसका मास एम है। तो ये जो एकदम जो लोएस्ट पॉइंट है इसको बोला जाता है मीन पोजिशन, और यहाँ पे मैंने एक वेलोसिटी दिया v। इस v वेलोसिटी के कारण ये अगेंस्ट ग्रेविटी, मतलब यहाँ पे जो है ये सबसे लोअर पॉइंट है, मतलब यहाँ पे तुम्हारा पोटेंशियल एनर्जी जीरो। सो लेट वी रिप्रेजेंट दैट पॉइंट एज ए, और इसको मैंने ओ लिखा। इज इट ओके फॉर एवरीवन? यस सर। अब जब इसमें मैंने वेलोसिटी दिया तो ये ऐसे करके सर्कुलर मोशन होगा, अगेंस्ट ग्रेविटी ऊपर उठ के ऐसे करके नीचे आएगा, आएगा ना। तो मैंने कोई भी एक जगह पे, अच्छा ये जो इनिशियल को मैं u से रिप्रेजेंट कर रहा हूँ, तुम लोगों को आसानी होगा, u इज द इनिशियल वेलोसिटी, तो मैंने लोअर को u, तुम चाहो तो ए बी सी डी करके भी लिख सकते हो। तो यहां से मैं कोई भी एक पोजीशन यहाँ पे आया हूँ जो कि b पोजीशन है, इसका यहाँ पे वेलोसिटी है v, इज इट ओके? दिस एंगल इज थीटा। यस सर। ठीक है,
तो यहां पे जो आया है तीन इक्वेशन, इस पूरा वर्टिकल सर्कुलर इज टोटली बेस्ड ऑन थ्री इक्वेशन. ट्राई टू अंडरस्टैंड द होल दिस वर्टिकल मोशन इज टोटली बेस्ड ऑन थ्री इक्वेशन. ओके जस्ट गिव मी वन मिनट, कोई आया है शायद. हेलो सर. हाँ बोल, सुनते पाचीस? हाँ सर एकदम. हाँ थ्री इक्वेशन इज देयर. सो पहले ध्यान से सुनो, हाँ क्या क्या करना है नहीं करना है ध्यान से सुनो. मैं थोड़ा अपना जगह के लिए मैं इधर वाला को हटा रहा हूँ, बट यू कैन अंडरस्टैंड दिस कि ये पूरा सर्कुलर मोशन है. सो फर्स्ट इज एमजी इज एक्टिंग डाउनवर्ड, इज इट ओके एवरीवन? सो इफ दिस एंगल इज थीटा वी कैन यूज दिस एंगल थीटा. सो दिस इज एमजी कॉस थीटा एंड दिस वन इज द टेंशन. इज इट क्लियर? एंड एट दैट इंस्टेंट द वेलोसिटी इज वी. इज इट क्लियर? Huh? Yes, sir. So, T is one force. T is one force. Mg cos theta is another force. And centripetal force is mv square by r. So, three forces is there. One force is tension. One force is mg cos theta. And the third one is the centripetal force. So, anyone tell me the equation of force at that point B. What T minus mg cos theta is equal to mv square. Excellent, excellent. Because centripetal force is the resultant force. तो एक force tension है, एक mg cos theta है. ये दोनों में tension बड़ा होगा, तभी net force towards the center जाएगा. मतलब center की तरफ जो net force है, ये दोनों का combination है. Not ये plus ये equals to ये. ये और ये का result. मतलब tension mg cos theta से बड़ा है, तभी मेरा net force towards the center है. ये बहुत कोई समझ में नहीं पाता है. इसलिए उसको कंफ्यूजन होता है. तो टी माइनस एम जी कॉस थीटा दैट इज एम वी स्क्वायर बाई एल. व्हाई वी पुट एल? बिकॉज द लेंथ ऑफ द स्ट्रिंग इज एल. इज इट क्लियर एवरीवन? तो ये मेरा फर्स्ट इक्वेशन तुम्हें समझ में आ गया. अब मैं सेकेंड इक्वेशन में जा रहा हूं. तो देखो अगर ये भी, ये अगर एल है तो ये भी मेरा एल होगा, होगा ना? तो ये अगर O है, ये A है, ये B है, अगर मैं इसको C मान लूं, what about OC? OC का लेंथ कितना होना चाहिए? L into 1 minus cos theta. नहीं नहीं, I am talking about OC. ये L है, ये भी L है, तो along the base cos, तो ये L cos theta होना चाहिए ना? होना चाहिए कि नहीं, बोलो? Yes sir. Everyone satisfied? Student, if you have any doubt, you can tell me. हाँ, किसी को कोई problem है तो at least मुझे बोलो कि सर यहाँ पे क्या समझ. पहले से मुझे कोई मतलब नहीं है. Just तुम्हें ये जानना पड़ेगा दो forces there. One is the tension, one is the mg cos theta and centripetal force जिसका value है mv square by r. और ये जो है या तो resultant force या तो providing force. तो यहाँ पे कोई provision नहीं है. तो ये दोनों का रिजल्टेंट, अब दोनों का रिजल्टेंट अगर मैं बोल रहा हूँ इधर जाएगा तो दो फोर्स से ये और ये, ऑब्वियसली ये बड़ा होगा. तो दिस माइनस दिस इक्वल्स टू, मैंने ये लिखा, मेरा पहला इक्वेशन हो गया. अब देखो मैंने बार बार बोला है अलोंग द बेस इज कॉस, परपेंडिकुलर विद द बेस इज साइन. तो अगर ये मेरा एल है, अलोंग द बेस एल कॉस थीटा, इज इट ओके और नॉट? फर्स्ट टेल मी. हेलो, L cos theta. So if OC is L cos theta, what about AC? AC कितना होना चाहिए बोलो? L into 1 minus. हाँ? L into 1 minus. L into? 1 minus cos theta. हाँ, L into क्यों? Sir, L minus L cos theta. Yes. So ये मेरा height है. मतलब against gravity देखो, ये जो नीचे में था, यहां से जो ये आया तो ये अगेंस्ट ग्रेविटी उठाना, उठा कि नहीं बोलो? Yes, तो अगेंस्ट ग्रेविटी जो उठा है तो हाइट हम क्या लिखेंगे? एल पूरा से इसको माइनस करना है तो एल माइनस एल कॉस थीटा, कैन वी राइट? सो दैट इज एल वन माइनस कॉस थीटा. दिस वन माई इक्वेशन नंबर टू. इज इट ओके? Yes. Everyone, is it okay?
Yes, sir. And the third equation is total energy at A and total energy at B because conservation of energy. Yes, sir. तो A पे height zero है क्योंकि हमने यहां से start किया है, यहां से against gravity चल रहा है, ये सबसे ज्यादा height नहीं है, ये सबसे कम height है, यहां से हम लोग height की तरफ जा रहे हैं, तो यहाँ पे सबसे कम height तो potential energy zero, तो total energy conserved मतलब potential energy सबसे कम zero मतलब यहाँ पे speed सबसे ज्यादा होगा. Yes sir. तो potential energy zero तो kinetic energy maximum. So what is the total energy at the point A? That is the kinetic energy. Half m u square. Is it okay? Yes. And at B, as it already receive height mgh, how you get the value of h from equation 2? Is it clear? Is it clear? Yes, sir. Plus half mv square. तो देखो मैं बच्चा को कहता कि याद रहे, मैं इसी फॉर्मेट में रखता हूं, लेकिन स्कूल में या बुक में देखोगे वो इसका एज का वैल्यू डाल के एम को कैंसिल करके इसको एक एकदम भद्दा फॉर्मेट में ला देता है, फिर बच्चा याद ही नहीं रख सकता है. तो मुझे याद रखने का कुछ ही नहीं है. दिस थ्री फॉर्मूला वी ऑलरेडी नो. वन इज टी माइनस एम जी कॉस थीटा इज एम जी स्क्वायर बाई एल. द सेकेंड वन इज एच इज एल वन माइनस कॉस थीटा. And the third one is the total energy at A, that is half mu square, is mgh plus half mv square. Is it okay, everyone? Yes, up to this is okay. So if it is okay, so ab main tum logo ko ek question de raha hu, to tum logo khud hi samajh mein aa jayega ki kitna acha hai. Aur iske upar fir hum log aaj thoda kuch questions karenge aur fir baad mein karenge. To dekho, my first question is, यहां पे लेंथ इज एल है, मैंने रूट अंडर 10 जी एल, ओके, एट द बॉटम मैंने रूट अंडर 10 जी एल स्पीड दिया, मास ऑफ द बॉब इज एम. तो ये यहां से ऐसे करके सर्कुलर मोशन हुआ, ये पॉइंट है बी, ये पॉइंट है सी, ये पॉइंट है डी और ये पॉइंट है ई. ये है 60 डिग्री, ये तो 90 डिग्री दिख ही रहा है, ये भी है 60 डिग्री. तो मुझे फाइंड टेंशन एट ए कॉमा बी कॉमा सी कॉमा डी कॉमा ई. ये पांच पोजीशन में टेंशन चाहिए इन टर्म्स ऑफ एम जी. ठीक है, मास इज एम, जी इज द ग्रेविटेशन. फाइंड द टेंशन एट ए बी सी डी ई पांचों पोजीशन में एंड वेलोसिटी या स्पीड एट ए पे तो दिया ही हुआ है, तो स्पीड एट बी कॉमा सी कॉमा डी कॉमा ई. ये देखने में एक क्वेश्चन है, लेकिन ये बेसिकली कितना क्वेश्चन है, 5 से 9 क्वेश्चन है. इज इट ओके एवरीवन? यस सर. तो ट्राई इट. अच्छा, मैं तुम लोगों को एक दिखा देता हूं तो फिर तुम लोगों को मजा आएगा. ए का तो कुछ करने का जरूरत नहीं है, इधर है टेंशन टी, ठीक है, और एम जी लगेगा इधर, है ना. सो ओबीरूप एंगल इज 0 डिग्री यहाँ पे, बिकॉज मतलब थीटा इज 0 डिग्री ना, ये यहाँ पे आ गया तो 0 डिग्री. सो माय फर्स्ट इक्वेशन क्या था, टी माइनस एम जी कॉस थीटा इज 0 डिग्री, राइट? यस सर. दैट इज इक्वल्स टू क्या था, मन रखते हो वे? हाँ, इक्वेशन बोला मन रखते लगते हो. तीन इक्वेशन, वन इज टी माइनस एम जी कॉस थीटा इक्वल्स टू एम वी स्क्वायर बाई आर एम वी स्क्वायर बाई एल, दिस इज वन इक्वेशन. सेकेंड तो तुम्हें मालूम ही है, एच इज एल, फिगर देख के ही मालूम है एल विद इन ब्रैकेट 1 माइनस कॉस थीटा. अच्छा अच्छा. एंड द थर्ड वन इज कंजर्वेशन ऑफ एनर्जी. तो याद रखने का तो कुछ है ही नहीं, तुम्हें तो दिख भी रहा है ये टी है ये एम जी है, दोनों में बड़ा कौन है? टेंशन.
तो t minus mg is mb square by l. Can we write that? Yes, sir. এখানে মনে রাখার কিছু আছে? না। হ্যাঁ? নেই না? না না স্যার। হ্যাঁ। তো t a is mg plus m. What is the value of u? Root under 10 gl. তার মানে square মানে 10 gl by l. তাহলে কত হয়ে গেল? 11 mg. Is it okay? Yes, sir. Everyone, you understand? Yes, sir. चलो मैं एक और दिखा देता हूँ. तुम लोग बोलेगा सर सबसे आसान वाला दिखा दिया, हम लोगों को सबसे टफ वाला छोड़ दिया. ऐसा कुछ नहीं है. मैं सबको बड़ोबड़ी का टाइम देता हूँ, चांस देता हूँ. तो देखो यहाँ पे है टी, यहाँ पे क्या होगा? तुम बार बार इसको लिख के टाइम डी पोजिशन करो ना. तो देखो द सुविधा क्या है, इफ यू डोंट इफ यू जस्ट रिमेम्बर द फॉर्मूला t माइनस एम जी कॉस थीटा, तो तुम्हें ये सब ड्रॉ करने का जरूरत नहीं है. आर यू गेटिंग माय पॉइंट? तो एक्चुअली यू आर सेविंग योर टाइम. ठीक है, तो t माइनस एम जी कॉस थीटा इक्वल्स टू एम वी स्क्वायर बाय एल एट बी ना सर. वेलोसिटी एट बी व्हिच यू डोंट नो स्टिल नाउ, व्हिच यू डोंट नो स्टिल नाउ. इज इट ओके? Everyone, is it okay? You know the velocity at A which is given, but at B you don't know the velocity. So tension at B minus mg sine 60 is half, that is m vb square by l. So tension at B, that is mg by 2 plus m vb square by l. Is it okay, everyone? Cos 60. Cos 60 half, right? Yes. ঠিক আছে? হ্যাঁ, এভরিওয়ান? মাধুরিমা? ওকে, আপ দেখো, মেরা সেকেন্ড ফর্মুলা ক্যা থা? এইচ ইজ ওয়াট? ক্যা থা বলো? L into 1 minus cos. L into 1 minus cos 60 degree, na? So L 1 minus cos 60 kitna hota hai? Half. So height is how much? L by 2. Is it okay? Yes, sir. Now total energy at A, total energy at B. So total energy at A half M, U ka value 10 GL. mgh, h is l by 2, half m vb square. So from that what you have? 5 gl, because you can cancel mmm. 5 gl is gl by 2 plus half vb square. So half vb square is 5 gl minus gl by 2, that is 9 by 2 gl. So 2 to cancel, VB is root under 9 GL. Is it okay? Is it okay, everyone? Huh? Yes, sir. Yes, sir. So if it is okay, me thik thak kollam to 5 10 9 hai. So now we can put the value of VB. So acha dekho, mujhe velocity at BB mil gaya hai, and tension at B is mg by 2 plus m root under 9 gl whole square by l, that is mg by 2 plus 9 mgl. So 9 9 18 19 19 matlab you can say 9.5 ll cancel, 9.5 mg. Is it okay? Yes, sir. So similarly find out at c, d and e. As soon at D, huh? At D.
My first equation is tension at D minus 7.5 mgm. 7.5, na? Let's see. TD minus mg cos 120 equals to mass into velocity speed at D square by L. Is it okay? So TD minus mg minus 1 by 2 m vd square by L. So TD is m vd square by L minus mg by 2. Is it okay, everyone? Yes, sir. Now h is L 1 minus cos 120, which is minus of minus plus. So basically 3 by 2 L. Is it okay? 13 by 2, sorry. 6.5. Yes, sir. So now from A to D, if we take the conservation of energy, you can take B and C also. So tale toke B er velocity jante hobe, height jante hobe. Ekhane amar subidha hocche ami direct kore dite pari. Half mu, I don't know. I know that is root under 10 gl, that is mgl. L is 3 by 2. H is 3 by 2 l plus half m v d square. Tale dekha eta koto hoye gelo. M abar kete de. Tale hoye gelo 5 gl, that is 3 by 2 gl plus half v d square. So half v d square is 5 gl minus 3 by 2 gl, that 7 by 2 gl. 2 cancel. So vd is root under 7 gl. Is it okay? Hmm. Yes. 7 gl high. So the tension at d kotha hoye jacche dekh. M into 7 gl by l minus mg by 2. So what happened? 7 mg minus mg by 2, that is 6.5 mg. তুই উল্টোটা করেছিলি বাবু, তাই না? কি স্যার? তুই এখানে প্লাস করে দিয়েছিলি না? হ্যাঁ। তো হরবড়ি মে গড়বড়ি, ইউ আন্ডারস্ট্যান্ড? Yes. সো আমরা লোক ইসকে